Good morning to all of you. We are meeting after a long time. And no need to remind, switch on your video and keep yourself muted. And when I start asking question, start answering. Okay. Pehla question main ye puchna chahunga. Anybody, I will not take the name. Anybody who can tell me formula for force. According to Newton's law of viscosity. What is the formula for force in terms of Newton's law of viscosity? Anyone who can say on your own? Ismein area bhi aata hai, velocity gradient bhi aata hai, batao, koin bolega? Coefficient of viscosity bhi aata hai. Sir, Sir, eta A into area dx upon dv. Dx upon dv, dv upon dv. Very good. It is not dx upon dv, dv by dx. And that is a very good answer. I think answered by? Who has answered? Alok. Alok Gupta. Very good, Alok. I appreciate. Ab dekho, yahan pe problem ye tha, jo humara chhut gaya tha. Area diya hua hai. Velocity dv hai. Distance diya hua hai. Eta diya hua hai. And we have to find force. Kitna straightforward. Khali yahan pe hai na. Ye centimeter square hai. Ye centimeter per second hai. Millimeter hai. So we have to convert millimeter into centimeter. So kya karna millimeter to centimeter ke liye? Anyone? So 10 raised to minus 1 centimeter. That's lovely answer. So that is 2 into 10 raised to minus 1 centimeter. Bahut acha answer. Kyunki ekdum simple logic yaad rakho. 1 centimeter is 10 millimeter. So 1 millimeter will be 1 upon 10 centimeter. 1 upon 10 is 10 raised to minus 1. This you have to know. And then straight away start substituting the values. But here is a problem. You know Pascal? Yani kya? What is Pascal? A Newton per meter square. That's right. That means this is nothing but 2 Newton second per meter square. Right? Can you remember? Yes, CGS. Hai kya? Newton second per meter square, CGS ki SI hai? Sir, SI. SI. So, anybody can tell me, one CGS, one SI unit is how many CGS units? Yaad hai, maine kiya tha? One Newton second per meter square is how many gauss? Anybody? Anyone who can say? It is nothing but 10 gauss. We have proved it last time. We have written this. So this I can write is 20 gauss. So that you know everything is in CGS system. So eta ke badle likhunga 20. Area ke badle likhunga 10. DV ke badle likhunga 1. Or DX ke badle likhunga 2 into 10 raised to minus 1. Yani 2 into 10 raised to 1 upar. So this will become 2 dhaiya 20. 10 into 10 into 10, 1000. What will be unit? Anybody can tell me? What will be unit? 1000? What will be unit? Anyone? Are the CGS system unit of force? Newton. No, Newton is SI unit, beta. Newton is SI unit. CGS is 9. That's the answer. It is dying. So you have to be very careful. छोटी छोटी बातें ये सब ध्यान में रखनी है. One और इसको निकाला prove करना भी बहुत easy. Newton के बदले 10 to 5 times. 1 meter square के बदले 10 to 4 centimeters square. That means 10. 1 Newton second per meter square is 10 dying second per centimeter square. So this way you can get the. But main thing is you should know the formula. Formula नहीं आया तो matter उधर का उधर खत्म हो जाएगा. Can I rub out this? Can I rub this out? Can I rub out this? If you're not, nobody is answering. So, iska matlab all of you have topic. Okay, ye ho gaya. Problem 120. 120 ke baad ab aa jaiye. One. Acha, koi mujhe batayega.
Who will tell me Stokes' law ka formula? Stokes' law. Sir, 6 pi eta rv. Lovely. F equal to 6 pi eta rv. You know, you'll not believe. Sometimes problems are so simple. Only should they will give eta rv ka value, bolenge force nikalo. Matlab ye formula nahi aata hoga to khalas. You will not be able to get the answer. Afif, your video is not on. Make it on. So it's on only. Just now I saw the red tick on over that. Okay, now I'm visible. Okay. Iske baad, let us do 125 will be read by Asif. Asif, hai aapke paas book? Yes. Ask me. Yes. Read karo, ask me, boy. Amme. Chupai karo. A steel ball with radius 0.3 millimeter is falling with velocity of 2 meter per second at the time of t. Through a tube filled with glycerin having coefficient of viscosity 0.833 newtons second per meter square. Determines the force acting on the steel ball at that time. Yes, go on copying the data. Okay, now देखो radius दिया है, velocity दी है, eta दी है, और force पूछा है, eta rv तीनों दिया है, millimeter to meter क्या करूँ? Ohm history, how to convert millimeter to meter? Yes sir. Millimeter into 10 raised to minus 3 meter, 1 millimeter equal. बहुत अच्छा, बहुत अच्छा. Okay, बाकी सब तो है SI unit में, no need to convert. 6 into 3.14 into 0.833 into radius 0.3 into 10 raised to minus 3 into velocity still. Where you still different this, you'll get the answer as 9.421 into 10 raised to minus 3 Newton. Before I go to the next problem, everybody go through the formula for terminal velocity. Terminal velocity ka formula bhi dekh lo. Jaise hi main puchunga, mujhe answer aana chahiye. Nahi to seedha imposition hoga 20 times. I am giving you warning. Terminal velocity ka formula dekh lo. Okay, terminal velocity ka formula mujhe Jitu batayega. Jitu, so 2/9, so r square into g upon eta, or so rho into m minus rho into m. That's lovely, very good answer. Kyunki mujhe kyun vishwas ho gaya tumne barabar prepare kiya hai, kyunki book ka agar answer dekhoge to usme rho minus sigma likha hai. और हमने रो एम माइनस रो एल किया है. वेरी गुड. तो अब हम करते हैं प्रॉब्लम 127 रीड बाय आसिफ. रीड करो बेटा. फाइंड द टर्मिनल वेलोसिटी ऑफ अ स्टील बॉल बेयरिंग ऑफ रेडियस 0.25 सेंटीमीटर व्हेन इट फॉल्स थ्रू अ ट्यूब फिल्ड विद ग्लिसरीन. Through a tube filled with glycerin. You just go on writing density of steel equal to
8 gram per centimeter cube, the density of glycerin equal to 1.33 gram per centimeter cube, and eta 8.33 pies. Here is your rho scalar, rho density of material. This is rho m and this is rho l, liquid. Liquid is glycerin. तो VT का फॉर्मूला जैसे कि अभी अभी हमको जीतू ने बताया 2/9 r स्क्वायर g अपॉन ईटा रो m माइनस रो l, इधर m मींस स्टील और ये l मींस ग्लिसरीन. R square 0.25 का square into G 9.8 upon eta rho M then 8. There is a super mistake done by me. What is the mistake? Who will point out that? It बहुत बढ़िया mistake किया मैंने. What is the mistake? Who will point out? Sir, CGSN, sir. Kya? Kidhar? Where? Where? Sir, that is gram per centimeter cube, whereas that is meter per second meter square. Kidhar? Where is meter per second square? The eta, like the value. That's right. Ye G ka value. 9.8 is not correct. G given by them 9.8 meter per second square. Lekin humne sab CGS liya hai. So this has to be 980 centimeter per second. You have to be very careful. Hum log hai na, kya karte hai? 9.8 likhte itne adhi ho jate hai ki we even CGS system mein bhi hum log 9.8 likh dalte hai. And that leads to mistake. Very good answer, Vidhi. Vidhi Bhatt, na? Vidhi, you have given answer? Yes, sir. Okay, good. But are your video? Video ko on rakho. Centimeter per second. You must know all the formula of the chapter. Hi dhyan rakho. Formula nahi aayenge, aapko bahut takleef hogi. Is this clear? ओके इसके बाद किसी को याद है व्हाट इज इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी? एनीवन हु नोस इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी क्या था? लास्ट किया था लास्ट. एनीवन हु कैन टेल मी? सर दैट ए इनटू वी इज कांस्टेंट. दैट्स लवली. दैट इज बेस्ट आंसर बाय यू. यू नो इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी वाज एवी इक्वल टू कांस्टेंट, एरिया इनटू वेलोसिटी इक्वल टू कांस्टेंट. और प्रॉब्लम में क्या होगा, दो सिचुएशन होगी तो उधर हम लोग यूज करेंगे A1B1 इक्वल टू A2V2 ऐसा यूज करेंगे हम लोग. तो इसके ऊपर हम लोग एक प्रॉब्लम कर लेते हैं, उसके साथ ही इस चैप्टर का हम लोग कर देंगे अंत. ऑलराइट, अब मैं करना चाहूंगा प्रॉब्लम 136. आसिफ रीड करो 136. As shown in the given figure, a piston of cross-sectional area 2 cm square
pushes the liquid out of a tube whose area outlet is 40 millimeter square. The piston is pushed at the rate of 2 centimeter per second. Determine the speed at which the fluid leaves the tube. Liko A1, Liko 2 square centimeter. And A2, Liko 40 millimeter square. V1, Liko 2 centimeter per second. और V2 हमें पूछा गया। V2 has been asked. कितना आसान सा प्रॉब्लम है, खाली इधर है ना, ये सेंटीमीटर स्क्वायर, ये सेंटीमीटर, ये मिलीमीटर स्क्वायर है। खाली वो मिलीमीटर स्क्वायर को हमें मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करके दुनिया को दिखाना है। कोलन कुरेशी, मुझे बताइए 1 मिलीमीटर इज हाउ मेनी सेंटीमीटर? कोलन कुरेशी, 1000. 1 millimeter is 1000 centimeter. 1000 centimeter. Okay. Let me ask you now, Marge. Marge, Sheikh. 10^-1 centimeter. That is 10^-1 centimeter. अरे कौन? तुम्हारा ध्यान कहाँ पे? अभी सुबह में ही ये कैलवर्ड गया था, कुछ भी थाउजेंड बोलती हो? That is not expected from you. But at least चलो तुम आंसर दे रहे हो, that I am happy with. So 1 millimeter square, 1 millimeter square कितना सेंटीमीटर स्क्वायर होगा? 1 millimeter square मुझे अस्का 1 millimeter is 10^-1 centimeter. 1 millimeter square how many centimeter square? अस्का So, you don't know. Okay. Let me ask whom I should ask. Let me ask this Hussein Dagina wala. Yes, sir. 10^-1 millimeter square. 10^-3. That's bad answer. Yeah. So should I? No, wait. 10^-2. 10^-2. 10^-2. Murtaja. Oh, Murtaja. Is this right? Yes, sir. That's so bad answer. -1. What to do, yaar? 1 millimeter is 10^-1 centimeter. Ye sabko bataya. Squaring both the sides. So 1 millimeter square will be 10^-2 centimeter square. Abhi ye sab thodi sikhane baithunga yaar tum log ko. I expect you to answer this year. I really feel sorry. 2 × 2 = 40 × 10^-2 V2. V2 का आंसर आएगा 10 centimeter per second. Really, I expect simple conversions का आंसर मुझे क्लास में मिलना चाहिए यार। ठीक है, डिफिकल्ट आंसर नहीं देते हो, आई कैन अंडरस्टैंड, बट दीज आर सिंपल कन्वर्जन्स। ओके, ये इसके साथ ही दिस चैप्टर गेट्स ओवर, ऑलराइट। और इसके जितने रिमेनिंग प्रॉब्लम है, इफ यू वांट टू बिकम वेरी स्ट्रॉन्ग, एवरीबडी मस्ट डू द रिमेनिंग प्रॉब्लम विच आर सॉल्व, अनसॉल्व नहीं, सॉल्व। सोल्यूशन को हाइड करने का ट्राई नहीं आता है, सोल्यूशन देखो समझो, फिर नेम फिर भी नहीं समझ में आया, कॉल मी, टॉक टू मी, मैसेज मी। ओके, अब हम स्टार्ट करते हैं नवा चैप्टर, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर। इस चैप्टर का रिलेशन सभी दूसरे चैप्टर के साथ होगा, मैंने इसीलिए लेट स्टार्ट किया इसको, क्योंकि ये चैप्टर कनेक्टेड है। आसिफ रजा जैसे लोग इसमें कंफर्टेबल महसूस करेंगे, अदरवाइज दिस चैप्टर नहीं सुनता ना वो, तो आगे के चैप्टर में बहुत तकलीफ होती थी आसिफ।
तो लेट जॉइनर के हिसाब से मेरी चैप्टर लेट स्टार्ट किया. एक्चुअली द फर्स्ट चैप्टर ऑफ फिजिक्स नेम इज रोटेशनल डायनामिक्स. बहुत इजी, बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है और पूरा प्रैक्टिकल लाइफ में है. इसमें प्रैक्टिकल लाइफ की बहुत बातें हमको देखने को मिलेंगी. जैसे नो गाड़ी टर्न लेती है ऐसे सर्कुलर पार्ट पे तो फिसल जाती है, तो वो फिसलती क्यों है, बोल रहे उसको फिसलने से बचाने के लिए क्या करना चाहिए, बोल रहे. सिमिलरली जो पंखा रहता है अपना, तो पंखा ये ऐसा रहता है, उसका मोस्ट ऑफ द मास इज हियर और सब मास दूर दूर कम होता जाता है, तो ये मास क्यों कॉन्सेंट्रेट सेंटर पे होता है. ओके, ये रोटेशनल पंखा जनरली तो रोटेशनल डायनामिक्स आपने देखा होगा. जब है ना डाइवर जो वो जंप करता है टू परफॉर्म समरसॉल्ट, किधर करता है समरसॉल्ट, हवा में जंप करके नीचे गिरता है कि किसमें गिरना रहता है उसको डाइवर को, एनिमल, हाँ पानी में, पानी में, दैट्स राइट. पानी में जंप करने के टाइम पे वो है ना अपने आर्म्स और लेग्स को ऐसे पास में लाता है और फिर ड्रो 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 समरसॉल्ट करता है. वो आखिर ऐसा क्यों सब पास में लाता है, ऑल दोस थिंग्स विल अंडरस्टैंड. वेरी इंटरेस्टिंग चैप्टर. इसका मेन पार्ट इज सर्क्यूलर मोशन, फिर बाद में रोटेशनल मोशन. बहुत इंटरेस्टिंग है. तो सबसे पहले एक क्वेश्चन लिखो, व्हाट इज सर्क्यूलर मोशन. क्वेश्चन लिखो, व्हाट इज सर्क्यूलर मोशन. अपनी नोट्स बनाओ, पूरी नोट्स इसमें से अपने हाथ से लिखे हुए उसमें से पढ़ो. फिर जो जो बताऊंगा उसको ऐड करते जाओ, प्रॉब्लम उसमें लिखो, कहीं दूसरी जगह देखने की जरूरत नहीं. अपने नोट्स बना के उसमें से लिखते जाओ. यू विल गो ऑन अंडरस्टैंडिंग एवरीथिंग इन योर ओन हैंड रिटन लैंग्वेज. व्हाट इज सर्क्यूलर मोशन. ओके, अच्छा सर्क्यूलर मोशन जैसे ही सुनते हो मुर्तजा. ओ मुर्तजा, विच फिगर कम्स टू योर माइंड, कौन सा तुमको ध्यान में आता है जैसे ही सर्कुलर सुनते हो वैसे ही. हाँ, सीधा सर्कल ध्यान में आता है. सर्कुलर मोशन में सर्कल तो दिमाग में आता ही है. और हम लोग को पूछा है व्हाट इज सर्कुलर मोशन. सर्कुलर मोशन के लिए एक चीज कंपलसरी क्या होगी, एनीबडी कैन टेल मी. जो पार्टिकल होगा उसको कहाँ ट्रेवल करना पड़ेगा. एनीवन ऑफ यू सर्कुलर मोशन कभी चलेगा. सर्कुलर पाथ से भी अच्छा आंसर. उसको किसी पर्टिकुलर और बेटर आंसर, उसको ट्रेवल करना होगा अलोंग दिस. डू यू एग्री. इसी के ऊपर टुक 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 इधर से इधर नहीं आ सकता हुआ, इधर नहीं आ सकता ऐसे ऐसे. एनीबडी कैन टेल मी इसको क्या बोलते हैं. इसको बस सर्कमफेरेंस. तो एकदम इजी. इफ अ पार्टिकल ट्रेवल्स अलोंग द सर्कमफेरेंस ऑफ अ सर्कल देन वी से इट इज परफॉर्मिंग सर्कुलर मोशन. खलास. मैं पूछने वाला हूँ क्वेश्चन, जो जो बोलता हूँ स्ट्रेट अवे क्वेश्चन आएगा. और अस्का यू कैन नॉट से एवरी टाइम कि मेरे को नहीं आता है. ये क्वेश्चन तुम्हारे पास ही आने वाला है, सुनो ध्यान से. इफ अ पार्टिकल ट्रेवल्स अलोंग द सर्कमफेरेंस ऑफ अ सर्कल the motion is said to be circular motion. Aska bolo answer. The motion of a particle along the circumference of a circle is called circular motion. That's it. That's the best answer, Aska. Bas aise answer do. Iske baad agla question likho. What is uniform circular motion? What is uniform circular motion? Bracket में लिखो UCM. ऐसा allowed है board में भी UCM लिखना. Uniform circular motion. मेरी बात ध्यान से सुनो आप लोग, बहुत ध्यान से सुनना. मुझे 11th standard में के knowledge से कौन बताएगा speed और velocity में क्या है फर्क? Anybody who can tell me? स्पीड और वेलोसिटी का फर्क. एक दो तीन पॉइंट है, बहुत ही अच्छे पॉइंट है. कौन बोलेगा? वेलोसिटी डिपेंड्स ऑन द डायरेक्शन व्हाइल स्पीड डज नॉट. स्पीड इज अ स्केलर क्वांटिटी व्हाइल वेलोसिटी इज अ वेक्टर क्वांटिटी. ब्यूटीफुल. बहुत अच्छा आंसर है. दैट मींस इसमें यू नो वी टॉक ओनली ऑफ मैग्नीट्यूड.
बट वी डू नॉट गिव एनी भाव टू डायरेक्शन बट इसमें मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन बोथ आर इक्वली इंपॉर्टेंट. टेल मी इज दैट क्लियर. अच्छा एक और बात मुझे कॉमन सेंस से बताओ, जो पार्टिकल ट्रेवल करता है अलोंग द सर्कमफेरेंस उसके डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी क्या रहता है अलोंग, इसको क्या अलोंग द टेंजेंट, अलोंग द टेंजेंट टू द सर्कल. अच्छा डू यू एग्री एवरी न्यू पॉइंट हैज न्यू टेंजेंट, एवरी न्यू पॉइंट हैज न्यू टेंजेंट, एवरी न्यू पॉइंट हैज न्यू टेंजेंट, ऑल ऑफ यू एग्री और नॉट? अरे कोई भी नए पॉइंट पे टेंजेंट नया होता है ना, इधर का टेंजेंट. Yes, sir. तो ना यहाँ पे अब मैं बताता हूँ आपको व्हाट इज सर्कुलर मोशन और व्हाट इज यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन का डिफरेंस. सर्कुलर मोशन में क्या होता है मालूम है, सर्कुलर मोशन में यहाँ पे दिस कैन बी 2 cm/s, दिस कैन बी 3 cm/s, दिस कैन बी 5 cm, तो भी इसको सर्कुलर मोशन बोलेंगे, लेकिन यूनिफॉर्म सर्कुलर भी बोलेंगे. लेकिन whether it is whatever it may be, but direction of velocity keep changing. Direction change होता ही है. Direction change होता ही है. Direction change होता है. मतलब velocity बढ़ तो हो ही नहीं सकता है. Uniform velocity कब होता मालूम है? जब ऐसा रहता, ऐसा, ऐसा, ऐसा. जैसे ये 2 cm, ये भी 2 cm, ये भी 2 cm, तो भी इसको velocity नहीं बोल सकते. इसको यह sequence है velocity. Anybody can tell me why? सुनो ध्यान से. Here I cannot say 2, even though it is 2 cm, everywhere 2 cm/s, but I cannot use the word velocity. Here I can use the word velocity. Anybody can tell me why? Yahan pe kya change ho raha hai jo yahan pe direction is changing. Very good Aska, what a answer. Okay, to yahan pe hum log kya bolenge malum hai, uniform circular motion ko hum log bolenge the motion of a particle along the circumference of a circle with uniform, क्या लिखेंगे बताओ, with uniform, with uniform, uniform की आगे क्या, yes, velocity नहीं लिख सकते हम लोग क्योंकि velocity में direction को constant रहना पड़ेगा, it's called uniform sir. I'm going to ask, मैं बता रहा हूँ what is uniform circular motion. किसी को भी पूछूंगा, यू कैन नॉट से कि नहीं आता है. द मोशन ऑफ अ पार्टिकल अलोंग द सर्कमफेरेंस ऑफ अ सर्कल विथ यूनिफॉर्म स्पीड इज कॉल्ड यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन. कोलिन कुरेशी बोल. द मोशन ऑफ अ पार्टिकल दैट ट्रेवल्स अलोंग द सर्कमफेरेंस ऑफ द सर्कल विथ यूनिफॉर्म मोशन इज कॉल्ड यूनिफॉर्म क्या, uniform motion. See, this is what I don't like. मैंने इतना word को emphasize किया था कि ये वाला word बोलना है, ये वाला word, तुम वही word नहीं बोल रही हो, बाकी सब बराबर बोल रही हो. मार्च क्या बोलना है? Uniform speed. Uniform speed बोलना है. You just see uniform speed. जगह छोड़ो. उसके बाद में यू कैन राइट एग्जांपल्स ऑफ यूनिफॉर्म सर्कुलर, एग्जांपल्स ऑफ यूसीएम. टाइटल लिखो एग्जांपल्स ऑफ यूसीएम. एनीबडी कैन टेल मी ये जो मैंने बनाया ये क्या है, हु कैन टेल मी दैट? ये डायग्राम से क्या दिमाग में आता है कि सर ये तो ये लग रहा है मुझको, अर्थ टेंशन, द मोशन ऑफ अर्थ अराउंड द सन और मोशन ऑफ मून अराउंड द अर्थ आर एग्जांपल्स ऑफ, एक्चुअली दे आर नॉट परफेक्टली सर्कुलर बट फॉर थ्योरेटिकल पर्पस वी टेक इट अ सर्कुलर मोशन, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन. यू नो कभी कभी ऐसा होता है कि चलो अर्थ ने कभी कभी फास्ट ट्रेवल कर लिया, कभी अर्थ थक गई तो स्लो स्लो ट्रेवल कर रही है, वैसा नहीं होता है. So it is examples of uniform circular motion of earth around the sun, moon around the earth. You know, अगर अपनी यहाँ घड़ी देखेंगे, घड़ियाल देखेंगे, ये suppose second hand है, ये tip of the second hand, tip of second hand. इसमें कितने type के hand होते हैं? 3 होते हैं, second hand, minute hand, hour hand. तो ये second hand ये actually performs uniform circular motion. बराबर एक revolution कितने time में करती हो?
कितने टाइम में आती है? 60 सेकंड में। ऐसा करते हैं कभी कभी थक जाए तो चलो या थोड़ा स्लो, कभी कभी बोले चल पहले स्लो चली थी अभी फास्ट कवर अप करते हैं, ऐसा नहीं होता है। इट इज एग्जांपल ऑफ यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन टिप ऑफ सेकंड हैंड टावर एंड फॉर अ नॉर्मल परफेक्टली वर्किंग वॉच मोशन ऑफ डाउन द न्यूक्लियर। ये आवाज क्यों गूंज रही है? मेरा ही प्रॉब्लम था। ओके, मोशन ऑफ व्हाट? इलेक्ट्रॉन्स अराउंड द न्यूक्लियस। तीन एग्जांपल हैं। ये मैंने सब नोट्स में भेजा है, आप वहां से कॉपी कर रहे हैं ना, और उसके बाद में लिखिए एक्सप्लेन द टर्म्स। क्वेश्चन लिखो एक्सप्लेन द टर्म्स नंबर वन रेडियस वेक्टर ब्रैकेट में लिखो आर बार नंबर टू एंगुलर डिस्प्लेसमेंट थीटा बार एंगुलर वेलोसिटी ब्रैकेट में लिखो ओमेगा बार। ये ओमेगा पढ़ देगा, डब्ल्यू नहीं पढ़ देगा। डब्ल्यू ऐसा होता है और ओमेगा थोड़ा सा ऊपर से गोला बना देता है। ये डब्ल्यू और ये ओमेगा। एंड नंबर फोर्थ एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा बार अब ये बताने के लिए मुझे एक सर्कल बनाना पड़ेगा। मैं चाहता हूं आप लोग भी बना लो, सो जाके ना फिर जगह छोड़ते जाओ और नोट्स ही अपने नोट्स ही पढ़ देगा, दूसरा कुछ नहीं। जो ब्रिलियंट स्टूडेंट होंगे ना वो अपने नोट्स में से पढ़ेंगे एंड दे वुड लव द सब्जेक्ट। हाँ, तो अभी क्या डायग्राम? ओके, कॉपी किया डायग्राम बच्चे लोग? प्यारे बच्चों डायग्राम कॉपी किया? ओके, अब सुनो, आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन, आई एम गोइंग टू आस्क। और कोनेन तुम बराबर ध्यान से सुनो, कोनेन अस्का एंड एवरीवन, जो आंसर नहीं देगा ना एक बार में उसको मैं बार बार पूछता जाऊंगा। एक बार में आंसर दो सीधा। देखो रेडियस क्या होती है? रेडियस, वी नो रेडियस इज द लाइन और डिस्टेंस बिटवीन सेंटर एंड एनी पॉइंट ऑन द वेयर सर्कमफेरेंस। दैट्स राइट एनी पॉइंट ऑन द, मुझे ना सर पार्टिसिपेट करते हुए बच्चे अच्छे लगते हैं। ओके, तो ये हो गया। अब रेडियस वेक्टर, तो सुनो ध्यान से, सपोज पॉइंट पी एक पार्टिकल था जो कि सोच रहा है मैं सर्कुलर मोशन करूं। ओके, सर्कुलर मोशन करने के लिए उसको सर्कमफेरेंस पे ट्रेवल करना पड़ेगा। बोले से पहले वो पी पे था, फिर धीमे चलते हुए वो क्यू पे पहुंच गया। तो सेंटर का नाम ओ दिया, तो लाइन ओपी लाइन ओक्यू इज नथिंग बट रेडियस। But you know, if I put an arrow here, arrow like this, huh? Arrow ka direction hona bahut important. Arrow like this, arrow like this.
तो इसको बोलेंगे रेडियस वेक्टर, इसको क्या बोलेंगे रेडियस वेक्टर. द लाइन ज्वाइनिंग द सेंटर ऑफ द पार्टिकल, सेंटर ऑफ द सर्कल टू द पोजिशन ऑफ द पार्टिकल. सुनो ये पूछने वाला हूं, आई एम गोइंग टू आस्क, ये कौन है जिसका पंखा दिख रहा है और द स्टूडेंट इज वेरी ब्लैक. यस हाँ अफीफ योर. तो लाइन ज्वाइनिंग द सेंटर ऑफ द सर्कल टू द पोजिशन ऑफ द पार्टिकल एट एनी इंस्टेंट इज द रेडियस वेक्टर एट दैट इंस्टेंट. मतलब एट एनी टाइम रेडियस वेक्टर एट दैट टाइम, इंस्टेंट एनी टाइम. मतलब पार्टिकल पी पे है तो ओपी बार इज द रेडियस वेक्टर, और पार्टिकल अगर क्यू पे है तो ओक्यू बार इज द रेडियस वेक्टर. और रेडियस वेक्टर का डायरेक्शन क्या होता है, अलोंग द रेडियस एंड अवे फ्रॉम द सेंटर. रेडियस वेक्टर का डायरेक्शन होता है अलोंग द रेडियस एंड अवे फ्रॉम द सेंटर. तो सुनो ध्यान से जो पूछने वाला हूं मैं, लाइन ज्वाइनिंग द सेंटर ऑफ द सर्कल टू द पोजिशन ऑफ द पार्टिकल एट एनी इंस्टेंट इज द रेडियस वेक्टर एट दैट इंस्टेंट. बस इतना बोलना है मुझे. मुझे ये बोलेगा रितिका प्रसाद. रितिका प्रसाद आई थिंक गायब है, वो नहीं है, उसको निकालता हूं अभी. ओके इसको मुर्तजा बोल. So the line joining the center to the circumference to the position of the particle at any instant is the radius vector at that instant. Very good, बहुत अच्छा. अब मुझे रितिका को एक और चांस देता हूँ. What is the direction of radius vector? Ritika? I think she is simply participant. रितिका प्रसाद रिमूव. आई हैव रिमूव्ड हर. ओके व्हाट इज द डायरेक्शन ऑफ रेडियस वेक्टर, लेट मी आस्क अस्का. अस्का अवे फ्रॉम द सेंटर एंड अलोंग द रेडियस. दैट्स द आंसर, दैट्स द आंसर. बस अभी आंसर दे रही हो तुम, उसके बाद में इसके लिए जगह छोड़ दो. और इसके बाद में लेट अस अंडरस्टैंड एंगुलर डिस्प्लेसमेंट. एंगुलर डिस्प्लेसमेंट ये जो दिख रहा है ना, देखो मैं आपको बतावा दूं, हमारे पास वक्त कितना है, एक मिनट से कम है. दिस एंगल इज कॉल्ड एंगुलर डिस्प्लेसमेंट थीटा. द एंगल ट्रेस्ड बाय रेडियस वेक्टर एट द सेंटर ऑफ द सर्कल इज कॉल्ड एंगुलर डिस्प्लेसमेंट. एंगल हमारे पास कभी बंद हो जाएगा. एंगल ट्रेस्ड बाय रेडियस वेक्टर at the center of the circle is called angular displacement. Is the particle P pair, so radius vector OP bar. It goes to Q, the radius vector OQ bar. In the meantime, it traces out some angle. And this angle traced is called angular displacement. The angle traced by the radius vector at the center of the circle is called angular displacement. मुझे ये आंसर देगा कोनन कुरैशी. Conan, the angle traced by the radius at the center of the circle. अरे केंद्र में आप बराबर सेंटर